हेलो गाइस, वेलकम टू ऑटोफिक्स। सो गाइस, आज हम आगे और पीछे की डिस्क ब्रेक सर्विस करने वाले हैं। इससे हमारे 2-3 प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगे, जैसे कि ब्रेक पैड्स का अनइवन वेयरिंग, फिर बाइक खड़ी हो और आगे पीछे करने में हार्ड लगती हो तो उससे वो प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगा। और मेन, ब्रेक की जो पहले जैसी बाइट आती है, जैसे हम न्यू बाइक ख़रीदते हैं वैसी हो जाएगी अपनी ब्रेक्स। और बहुत लोग बोलते हैं कि डोमिनर 400 की पीछे की ब्रेक अच्छे से वर्क नहीं होती, तो वो प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगा। तो चलिए प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। ये काम करने के लिए हमको चाहिए 12 टी स्पैनर, ग्रीस कोई भी कंपनी का, प्लायर्स और सैंड पेपर। सैंड पेपर कोई भी ग्रेड का चल सकता है। सो गाइस, सबसे पहले हम पीछे के ब्रेक पैड और आगे के ब्रेक पैड निकाल देंगे। और पीछे के ब्रेक पैड निकालना बहुत इजी है। प्लायर से हमको ये और ये पिन खींचने हैं। ये देखिए, बहुत इजीली बाहर आ जा रहा है। ऐसी पिन आएगी। ये दोनों पिन निकालने के बाद प्लायर से हम इधर ऐसे मारेंगे और ये इजीली ये रॉड निकल जाएगा। देख सकते हो, ऐसा रॉड होगा और इजीली फिर पैड्स बाहर आ जाएंगे। ये रहे ब्रेक पैड्स। अब इसको क्लीन करेंगे। ओरिजिनल है। आगे का ब्रेक पैड निकालने के लिए प्रोसीजर सेम ही है, बस थोड़ी अलग है। हमको 12 स्पैनर से ये 2 बोल्ट्स निकलेंगे। तो ABS वायर का ध्यान रखना है, वो यहाँ पे होगा और फिर इजीली कैलिपर बाहर आ जाएगा। और इसमें भी 2 पिन्स आती है, उसको हम निकालेंगे, फिर दोनों ब्रेक पैड्स हाथ में आ जाएंगे। ये रहे आगे के और ये रहे पीछे के। अब अच्छे से हम इसमें सैंड पेपर लेके इवन सरफेस कर, बहुत ज़्यादा भी नहीं करना। ये देखिए, ऐसा ही हमको चारों ब्रेक पैड में करना है। ब्रेक पैड्स क्लीन करने के बाद देखो, ऐसा कुछ लग रहा है, एकदम इवन सरफेस हो गया है। और अब हम ऐसे ही सैंड पेपर से डिस्क दोनों रब कर देंगे। दोनों डिस्क क्लीन करने के बाद हमको ग्रीस लेना है और एक ये वाले पॉइंट पे और एक ये वाले पॉइंट पे हमको ग्रीस डाल देना है, तो वो इजीली ऐसे मूव कर सके। और उससे आपके ब्रेक पैड्स अगर अनइवन वेयर हो रहे हैं तो वो प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगा।
और उसके बाद गाइस ये कपड़ा लेके एक्सेस ग्रीस हमको साफ़ कर देना है। सेम प्रोसीजर हमको आगे करना है। और ये जो कैलिपर को होल्ड करके रखता है उसको हम निकालेंगे ऐसे पीछे प्रेशर देके। और यहाँ पे भी हम ग्रीसिंग करेंगे। एक यहाँ पे और एक यहाँ पे, दोनों जगह पे हम ग्रीसिंग करेंगे। ग्रीसिंग करने के बाद हम वापस अंदर फिक्स कर देंगे जैसे लगा हुआ था, और इजीली अंदर चला जाएगा ये। ग्रीसिंग करने के बाद एकदम फ्री हो गया, देखो एक फिंगर से अंदर जा रहा है। और इसके बाद हम वापस ब्रेक पैड्स लगा देंगे आगे के। एक्स्ट्रा ग्रीस भी हम निकाल देंगे एक क्लीन क्लॉथ से। ब्रेक पैड्स को उसके स्लॉट के अंदर ही इंस्टॉल करें और आगे से थोड़ा सा पुश करें तो उसके स्लॉट में वो सेट हो जाएगा। दोनों ब्रेक पैड्स में हमको ऐसा करना पड़ेगा। ब्रेक पैड्स इंस्टॉल करने के बाद उसका लॉक वापस डाल दीजिए। और उसकी 2 पिन भी हम लगा देंगे। दोनों पैड के बीच में गैप करके हम वापस फिट कर देंगे डिस्क के बीच में, और दोनों बोल्ट्स लगा देंगे और वापस 12 mm के स्पैनर से टाइट कर देंगे। और उसके बाद ये पीछे के ब्रेक पैड्स हम इंस्टॉल कर देंगे। ये बहुत इजीली चले जाएंगे। और दूसरा उस साइड लगा देंगे डिस्क प्लेट के बीच में। और एक बार चेक कर देंगे पुश करके ऊपर से कि दोनों परफेक्टली इंस्टॉल हुए हैं या नहीं। और उसके बाद उसका रॉड और उसके लॉक पिन्स लगा देंगे।
दोनों डिस्क ब्रेक सर्विस करने के बाद बाइक को 2 से 3 किलोमीटर स्लोली चलाएगा, क्योंकि पैड्स डिस्क के साथ ब्रेकिंग हो गए। सो उसको टाइम लगेगा 2 से 3 किलोमीटर तक, फिर आप बाइक जैसे नॉर्मल चलाते हैं वैसा चला सकते हैं। सो यही आज के लिए बस इतना ही। प्लीज़ गाइस लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब टू माय चैनल ऑटोफिक्स, और साथ में बेल आइकन भी दबा दीजिए, तो जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन आ जाए। एंड स्टे ट्यून फॉर माय न्यू वीडियोस। बाय बाय।